हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मुझे सर्दी हो रखी है और बरसात का मौसम है। कई लोगों को सर्दी ज़ुकाम हो जाते हैं। इसके लिए मैं एक काढ़ा बना रही हूँ। मैं खुद इसे पीऊँगी, इसलिए मैं ये रेसिपी आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैं एक चक्रफूल लूँगी और चक्रफूल की 2 पंखुड़ियाँ ले लूँगी तोड़ के। इसके बाद मैं इसमें 2 लौंग लूँगी। 2 साबुत लौंग हमें लेना है। ये रेसिपी काफ़ी यूज़फुल है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अगर आपको सर्दी ज़ुकाम है तो इस रेसिपी का यूज़ करें। इसके बाद मैं इसमें थोड़ी सी दालचीनी भी ले लूँगी। दालचीनी लेने के बाद मैं इसमें 3 से 4 ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च लूँगी। इसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा सौंठ का यूज़ करूँगी। सौंठ हमें ग्रेट करके लेना है। ये तो बड़ी सौंठ है, मैं इसे हल्का सा ग्रेट कर लूँगी। थोड़ा सा सौंठ इसमें से ग्रेट करके निकाल लूँगी। और इसके बाद हमें इसमें नटमेग यानी जायफल का यूज़ करना है। जायफल को भी हमें हल्का सा ग्रेट कर लेना है। अब हम इसे कूट लेंगे। हमें इसे ज़्यादा महीन नहीं कूटना है, हमें इसे दरदरा ही रहने देना है। ये देखिए, इसे हमें कूट लेना है अच्छे से। ये रेसिपी आप को अगर ज़्यादा सर्दी ज़ुकाम है तो आप 2 टाइम इसे बना के पिएं। अब हम एक पैन में 1 गिलास से थोड़ा कम, मतलब छोटे गिलास से 1 गिलास पानी ले लें और इसे पैन में डाल लें। इसके बाद इसमें जो हमने मिक्सचर बनाया है, जो हमने मसाले कूटे हैं, वो मसाले हमें इसमें डाल देने हैं। ये जो मसालों का जो इफ़ेक्ट जो आता है, ये काफ़ी यूज़फुल होता है। इसमें हम थोड़ी सी चाय पत्ती लेंगे, जैसे हम लेमन टी में जितनी चाय पत्ती डालते हैं, एकदम थोड़ी सी 1/4 चम्मच बराबर चाय पत्ती डालेंगे और 1 बे लीफ यानी तेज पत्ता डालेंगे और इसे बॉयल होने के लिए छोड़ देना है हमें। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और इसे कम से कम 4 से 5 मिनट तक उबालेंगे। ये उबल गई थी 4 से 5 मिनट, इसलिए मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया। इसके बाद हम इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ेंगे। नींबू में साइट्रिक एसिड होता है यानी विटामिन सी की भरपूर मात्रा होती है, जो कि हमारी सर्दी को ठीक करने में काफ़ी लाभकारी होती है। और इसके बाद हम इसे छन्नी की सहायता से छान लेंगे। आप चाहे तो इसमें शहद भी डालकर पी सकते हैं, पर मुझे नमक वाली ही काढ़ा पसंद है, तो मैं ऐसे ही पीती हूँ।